गुड मॉर्निंग दोस्तों। आज वैदिक सभ्यता का दूसरा पार्ट है। ये एनटीपीसी और ग्रुप डी की प्रीवियस पेपर में जितने भी क्वेश्चन आए हुए थे सारे क्वेश्चन हैं जो कई बार रिपीट हो चुके हैं। चलिए, पहला क्वेश्चन आता है, स्कंद पुराण में गढ़वाल को किस नाम से जाना जाता है। स्कंद पुराण में गढ़वाल एक जगह है, उसको किस नाम से जाना जाता है। इसका आंसर दिया गया है केदारखंड, कुर्मांचल और दो ऑप्शन और दिया गया है, जलांधर और गणदेश। ठीक। तो स्कंद पुराण में गढ़वाल को किस नाम से जाना जाता है। स्कंद पुराण को गढ़वाल को किस नाम से जाना जाता है। आंसर होगा केदारनाथ, केदारखंड। ए ऑप्शन इसका होगा। स्कंद पुराण में गढ़वाल को केदारखंड और कुमाऊं को मानस खंड कहा गया है। और गढ़वाल कुमाऊं को सम्मिलित रूप से उत्तराखंड कहा गया है। ठीक। शब्द निष्क का अर्थ वैदिक काल में आभूषण था, जिसका अर्थ बाद में क्या हो गया ये बताना है। देखिए, चार ऑप्शन दे रहा है। शास्त्र, कृषि के उपकरण, लिपि और सिक्का। सही आंसर, इसका आंसर होगा सिक्का। देखिए, आरआरबी चंडीगढ़ टीए 2006 में पूछा गया था। इसका देखिए व्याख्या भी दी गई है इसमें। सारे क्वेश्चन आरआरबी के हैं और उसके साथ विद एक्सप्लेनेशन है, व्याख्या के साथ है। निष्क शब्द का प्रयोग प्रारंभिक रूप से वैदिक काल में हार जैसे किसी स्वर्णभूषण के लिए होता था। बाद में इसका प्रयोग सिक्का के संदर्भ में होने लगा। देखिए, शक पंचांग का प्रथम मास कौन सा। ये तो आसान है, बता देंगे आप। चैत्र, बैशाख, कार्तिक। इसका आंसर देखिए आरआरबी बैंगलोर 2004 में पूछा गया था। इसका आंसर है चैत्र। और आखिरी कौन है शक पंचांग का। फाल्गुन। शक संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग का अंतिम महीना कौन से भी पूछ चुका है आरआरबी इलाहाबाद भोपाल में। इसका आंसर है फाल्गुन। ठीक, पूरा देखिए महीना दिया गया है। शक पंचांग कितने महीने होते हैं। चैत्र, उसके बाद बैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, श्रावण। ऋग्वेद में वर्णित देवताओं का सबसे प्रमुख देवता कौन है। चार देवता के नाम है ऋग्वेद में, सबसे प्रमुख कौन से हैं। इंद्र, विष्णु, सूर्य, ब्रह्मा। इसका आंसर इंद्र है। कोलकाता, आरआरबी कोलकाता में देखिए पूछा गया है, किस देवता के लिए ऋग्वेद में पुरंदर शब्द का प्रयोग हुआ। देखिए, पुरंदर शब्द किसके लिए, कौन से देवता के लिए ऋग्वेद में। इंद्र के लिए होगा, क्योंकि इंद्र ही प्रमुख देवता थे। आरआरबी जम्मू में पूछा गया था। इनको विश्व का स्वामी भी कहा गया है। इंद्र को विश्व का स्वामी भी कहा गया है। उन्हें पुरंदर की संख्या दी गई है। ऋग्वेद में करीब 250 सूक्तों में इंद्र का वर्णन है। ये भी क्वेश्चन पूछता है। वैदिक देवता इंद्र ईश्वर थे, क्या थे। जो वैदिक देवता इंद्र वो ईश्वर थे, किसके थे। जैसे पवन के, शाश्वत के, अग्नि के, वर्षा और वृक्ष। जिसका आंसर होगा वर्षा और वृक्ष के। इलाहाबाद में पूछा गया, आरआरबी इलाहाबाद। देखिए, व्याख्या भी दी गई है। वर्षा का देवता कहा गया है जिनका प्रिय अस्त्र वृक्ष था। ऋग्वेद का प्रमुख देवत्य कौन, मतलब किनकी पूजा होती है। मारुत, शक्ति, वरुण, अग्नि। इसका आंसर होगा अग्नि। इलाहाबाद में देखिए भी। ऋग्वेद में 200 श्लोक है। अग्नि प्रमुख देवता ऋग्वेद में। क्यों यहाँ अग्नि बताया गया, क्योंकि इंद्र का नाम नहीं है। सबसे पहले नंबर पे इंद्र है, उसके बाद अग्नि है। ठीक, इसलिए हम लोग अग्नि बताए हैं। भारत के प्रतीक चिन्ह की आधार पट्टी पर अंकित शब्द सतमे जयते किसके लिए है, किसके लिए, कहाँ से लिया गया है। ऋग्वेद, सतपथ ब्राह्मण, रामायण, मुंडकोपनिषद। सबको पता है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछ चुका है। इसका आंसर होगा मुंडकोपनिषद, ऑप्शन डी। चंडीगढ़ स्टेनोग्राफर 2008 में आया था। देखिए, प्राचीन भारतीय उपनिषद में अत्याधुनिक चर्चाएं की गई है। मुंडकोपनिषद के सत्य के महत्व को बताने के लिए सतमे जयते शब्द का प्रयोग किया गया है। तो ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुराणों की संख्या कितनी है। इसका ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कई बार पूछ चुका है। इसका आंसर होगा 18। 2001 इलाहाबाद, गोरखपुर, देखिए तीनों एग्जाम में पूछा गया है। पूरा 18 के नाम भी दिया गया है। पुराणों की रचयिता कौन है। लोमहर्ष है, उनके पुत्र उग्रश्रवा माने जाते हैं। पूरा 18 दिए गए हैं। देखिए, गायत्री मंत्र का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है। चार ऑप्शन है, ऋग, अथर्ववेद, उपनिषद में और पुराणों में। इसका आंसर होगा ऋग्वेद। किसने रचयिता है, विश्वामित्र ने करा है। वैदिक धर्म का प्रमुख लक्षण इनमें से किसकी उपासना थी। पशुपति, देवी माता, त्रिमूर्ति, प्राकृति। महेंद्रू घाट पटना में प्राकृति वैदिक धर्म प्राकृति की थी।
इसका व्याख्या भी दी गई है। प्रकृति की उपासना थी। आर्यों ने प्रकृति को रहस्यमय शक्तियों से प्रभावित होकर उनके दिव्य स्वरूप प्रदान किया। इन शक्तियों की देवताओं के रूप में स्तुति है। कहीं कहीं देवता का नाम वही है जो इस प्राकृतिक क्रिया का है। ऋग वैदिक काल में पूर्व आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था? जो पूर्व आर्य थे उनका मुख्य व्यवसाय पशुपालन, खेती, व्यापार, शिल्पकारी, पशुपालन था। और अरबी गुवाहाटी में 2006 में पूछा गया है। पूर्व आर्यों का मुख्य व्यवसाय पशुपालन था। ऋग्वेद में पशुधन और गाय पर विशेष चर्चा की गई। कृषि का उल्लेख 24 बार है। उत्तर वैदिक काल में कृषि आर्यों का, जो उत्तर वैदिक काल आया था, ये ऋग वैदिक काल है, इसका उत्तर वैदिक काल में आर्यों का कृषि हो गया था। वैदिक साहित्य में प्रयुक्त ब्रीहि शब्द का अर्थ पूछ रहा है। ब्रीहि शब्द का अर्थ होता है चावल, और गेहूं को उस समय गोधूम कहते हैं। ठीक, ब्रीहि या तंदुल को से तात्पर्य चावल से या गेहूं के लिए गोधूम का प्रयोग किया जाता है। ठीक, चलिए क्वेश्चन नंबर 8। पढ़नी किस विषय से के प्रसिद्ध विद्वान थे? पढ़नी व्याकरण, भाषा, आयुर्वेद, खगोल विज्ञान, और डी वाला जीव विज्ञान। इसका आंसर होगा ए, भाषा और व्याकरण के। आरआरबी गुवाहाटी 2006 में पूछा गया। व्याख्या भी दी गई है। पढ़नी 7वीं शताब्दी ईसा पूर्व में संस्कृत व्याकरण के विद्वान थे। उन्होंने संस्कृत व्याकरण की पुस्तक अष्टाध्यायी की रचना की थी। ठीक, देखिए यहाँ तो क्वेश्चन है। चलिए आज का ये चैप्टर ख़त्म हो गया, वैदिक सभ्यता। दूसरा चैप्टर लेकर आएंगे। वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ शेयर सब्सक्राइब करें। थैंक यू।